तो भैया इस गाड़ी का साउंड तो आप लोगों ने सुन ही लिया है। एक गाड़ी और है 910 किलोमीटर चला हुआ BS6 होंडा एक्टिवा 6G, एक बार उसका साउंड भी सुन लें। तो भैया दोनों गाड़ियों का जो है साउंड मैंने आपको सुना दिया है। दोनों गाड़ियाँ एक्टिवा 6G हैं। एक गाड़ी 910 किलोमीटर चला हुआ है और एक गाड़ी तकरीबन 4100 किलोमीटर चला हुआ है। ये गाड़ी कम और पपैया ज़्यादा लग रही हैं, इतना साउंड दे रही हैं और ऐसा लग रहा है कि हम गाड़ी नहीं चला के कोई जनरेटर चला रहे हैं और उसके ऊपर बैठ के हम लोग राइड कर रहे हैं। इतना भयंकर इसके अंदर आवाज़ आ रहा है। तो दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी के अंदर भी इस प्रकार की कोई समस्या आ रही है या कोई आवाज़ आ रही है तो उसके लिए निश्चिंत रहे, हम आपको सही तरीका जो है इस वीडियो के अंदर बताएंगे कि आपको करना क्या है। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं इस गाड़ी की कि इस गाड़ी के अंदर जो दिक्कत आ रही है वो मेजर दिक्कत आ क्या रही है। तो आपको बताऊं, इनके अंदर होता है गियर बॉक्स के अंदर होते हैं बेरिंग और बेरिंग के ऊपर होती है गरारी, जो मेन गरारी होती है, शाफ्ट होती है। तो उसे नॉर्मल सादी भाषा के अंदर हम लोग गरारी बोलते हैं अभी के लिए। तो ये जो गरारी होती है, ये गरारी कुछ गाड़ियों के अंदर जो है दोस्तों ब्रोक हो रही है, टूट रही है। और कुछ गाड़ियों के अंदर दोस्तों हो ये रहा है कि इसका जो बेरिंग है वो बेरिंग भी क्रैक हो रहा है। तो अगर बेरिंग क्रैक होगा तो जाहिर सी बात है वो जगह छोड़ेगा और जगह छोड़ेगा तो आवाज़ बनेगी ही बनेगी। तो इस तरीके से इसकी आवाज़ चेंज हो रही है। और अगर वहीं गरारी टूटती है, स्लिप होती है या उसकी कहीं ना कहीं से ब्रोक हो जाती है तो वो भी उसी तरीके का साउंड जो है देगी। तो इसीलिए इन गाड़ियों का जो साउंड है वो चेंज हो रहा है और कुछ गाड़ियाँ जो है ब्रेक डाउन भी हो रही हैं और आगे बढ़ ही नहीं रही, वो चल ही नहीं रही, इतनी भयंकर तरीके से वो जाम हो रही हैं। अब बात कर लेते हैं आपकी गाड़ी की। तो अगर दोस्तों आपकी गाड़ी के अंदर इस प्रकार की दिक्कत आ रही है तो बेफिक्र रहें, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आपको बस ऑथोराइज सर्विस सेंटर आपके आसपास जो हो वहाँ पर जाना है, एडवाइज़र से बोलना है कि मेरी गाड़ी का जो गियर बॉक्स है इसका साउंड आप चेक कर लें, ये गाड़ी साउंड मार रही है। अगर वो टालम टोल करता है या टालता है तो आप वहाँ के मैनेजर से बात करें। अगर वो भी टालता है तो उसके बाद रामबाण उपाय है कस्टमर कंप्लेन का, आप कंप्लेन करके आप काम करवा सकते हैं। और बात करते हैं अब इसके अंदर कितना ख़र्चा आएगा। तो ख़र्चे की दोस्तों मैं बात करूं तो वो डिपेंड होगा आपके कि इसके अंदर बेरिंग टूटता है तो उसके हिसाब से ख़र्चा वो करेंगे, और अगर ये गरारी टूटती है तो उसका ख़र्चा वो बताएंगे। लेकिन आपकी गाड़ी का जो काम होगा वो पूरा प्रॉपर जो है वारंटी के अंदर होगा, क्योंकि गाड़ी जो है 3 साल की वारंटी के अंदर है अभी। तो और इसके अंदर आपका जो चार्ज लग सकता है वो चार्ज सिर्फ लगेगा आपका पैकिंग का, तो वो भी ज़्यादा चार्ज नहीं होगा, तकरीबन 50-60 रुपये के आसपास होगा। इससे ज़्यादा का वो चार्ज नहीं होगा, क्योंकि चैम्बर खुलेगा तो उसके अंदर पैकिंग लगेगी। और पैकिंग कुछ डीलर जो कुछ वर्कशॉप वाले जो हैं वो वैसे ही आपको गुडविल के ऊपर दे सकते हैं फ्री के अंदर, और कुछ चाहें तो आपसे पैसा चार्ज कर सकते हैं। बाकी उसके अलावा आपका कोई चार्ज इसके अंदर नहीं लगेगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को जो है आप लाइक करें, और हमारा जो चैनल है NR4 ऑल उसको दोस्तों सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं, क्योंकि हम जो है इसी तरीके के वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। और मैं अगले वीडियो की बात करूं तो दोस्तों, अगला वीडियो जो है हम बनाने वाले हैं एक्टिवा 6G के कीसेट के ऊपर। उसके अंदर बहुत सारी शिकायतें आ रही हैं, और एक्टिवा 125 के मेन स्टैंड के ऊपर उसके अंदर भी बहुत शिकायतें आ रही हैं। चलिए दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए नमस्कार।